दोस्तों अगर आपकी बाइक का भी जो रोड्स का हॉर्न होता है, देखिए ये इतना बड़ा रोड्स का हॉर्न है, अगर ये खराब हो जाता है तो ऐसे में आप इसको अपने आप कैसे रिपेयर कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है, मान लो इसकी आवाज खराब हो जाती है या फिर ये नहीं बज पाता। मैं आपको एक बार इसकी आवाज सुनाता हूँ, देखिए। तो ये इसके अंदर से ऐसी फटी फटी आवाज आ रही है। तो चलो हम आज इसको ओपन करके देखते हैं कैसे इसके अंदर ये प्रॉब्लम है और कैसे हमें इसको सोल्व करना है, कैसे इसको जो है बिना पॉइंट डाले हम इसको रिपेयर कर सकते हैं। वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग है, सो प्लीज इसको लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर यदि पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलो इसकी हम पहले ओपनिंग करते हैं, तब इसको हम आपको दिखाते हैं कैसे रिपेयर करना है। तो यहाँ पर हमने इसको जो है अपनी बाइक से उतार लेना है और सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ पर देखिए जो हॉर्न है, यहाँ पर आप यहाँ पर कहीं पे भी इसको मार्किंग ऐसे कर लें ताकि आपको ये पता रहे कि कौन सी साइड का हिस्सा कहाँ पर लगेगा। ठीक है, मैं इसको यहाँ पर मार्क कर लेता हूँ। आप चाहे यहाँ पर 1 नंबर वगैरह भी लिख सकते हैं। तो मैंने चलो इसको यहाँ पर मार्किंग कर लिया है। ठीक है, ऐसे। अब इसको हम ओपन करते हैं। तो यहाँ पर आपने इसको मार्किंग कर लिया और अब यहाँ पर जो इसमें ये 7 नंबर के नट होते हैं, इनको यहाँ पर आपने सभी को खोल लेना है। मैं इनको यहाँ पर जल्दी से खोल लेता हूँ। तो यहाँ पर हमने इसके जो है सभी स्क्रू ओपन कर लिए हैं। आप इसको ऐसा सीधा उठाएंगे तो यहाँ पर देखिए होता क्या है, इसके अंदर जब पानी चला जाता है ना, तो यहाँ पर इसमें जंग लग जाता है। तो अब यहाँ पर देखिए ये इसमें पानी लगा और यहाँ से थोड़ा ये बैंड भी हो चुका है। देखिए यहाँ से थोड़ा बैंड हो चुका है और जिसके चलते क्या हुआ, यहाँ पर थोड़ा बहुत इसकी ना प्रॉपर सेटिंग नहीं बन पाती। चलो आपने क्या करना है, इसमें यहाँ पर जो इसका पॉइंट होता है ना, देखिए ये इसका पॉइंट है। मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। देखिए यहाँ पर होता क्या है, जो ये इसका पॉइंट है ना, इसमें यहाँ पर पानी लगने की वजह से ना, जैसे कि यहाँ पर जंग तो लग गया, लेकिन यहाँ पर जो है इसमें कार्बन आ जाता है। देखिए ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसमें कार्बन आ चुका है। तो जिसके चलते यहाँ पर जो है प्रॉपर इसको करंट की सप्लाई नहीं मिल पाती और ये ना अजीब सी आवाज निकालने लगता है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले तो जो इसके साइडों के जो इसमें पेच दिए हैं ना, इनको यहां से खोल लेना है, ये पत्तियां वाले। अब ऐसा क्यों, क्योंकि यहाँ पर जो अंदर ये जैसे कि ऐसा बिल्कुल यहाँ से क्लीन है और यहाँ पर जब ये कार्बन आ जाएगा ना, यहाँ पर ये जंग लग गया, तो जिसके चलते यहाँ पर इसको करंट की सप्लाई प्रॉपर नहीं मिल पाएगी। ठीक है, तो आपने पत्तियों को भी साफ करना है और इन पॉइंटों को भी साफ करना है। इसके बाद आपने जो यहाँ पर ये वाला इसका मेन पेच होता है जो इसकी सेटिंग करता है, तो आपने सबसे पहले ना इसको लूज करना है। देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर जो है ना अभी कितना ये देखिए अंदर तक है। ठीक है, तो इसको आपने बिल्कुल लूज कर लेना है जितना भी हो सके, ताकि यहाँ से पॉइंट में कोई दिक्कत ना हो। ये हमने इसको इतना लूज कर लिया। देखिए यहाँ पर काफी गैप इसमें बन गया और अब क्या होगा, ये थोड़ा ऊपर उठ जाएगा ना, यहाँ पर आपने फिंगर के द्वारा इसको ऐसे नीचे दबा लेना है या आप स्क्रू ड्राइवर ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपने रेग मार्क के द्वारा ना इसके पॉइंट को यहाँ पर साफ करना है, ये आप इसमें याद रखिए। तो मैं इसको आपको एक बार साफ करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने जो इसके अंदर के पेच खोल दिए हैं, यहाँ पर आपने इनको अच्छे से साफ कर लेना है। ठीक है, यहाँ से भी आपने इसके ऊपर रेग मार्क से इसको साफ करना है और इस वाले पार्ट को भी। देखिए काफी जंग लग चुका है यहाँ पर, क्योंकि देखिए जो अंदर इसके पानी जाएगा ना, अभी देखिए यहाँ पर पानी है, तो पानी के कारण ही आपका हॉर्न खराब होगा, ऐसे नहीं होगा। देखिए ये पानी है, यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए अभी पानी है यहाँ पे, तो ये पानी जाता है इसके अंदर से। जो पेच होते हैं ना, इनके अंदर से भी पानी का रिसाव इसके अंदर जाने लगता है। कभी आप सोचें कि पानी कहाँ से जाता है, इसके अंदर पानी गया, धीरे धीरे यहाँ पर जंग लगना स्टार्ट हुआ और ये हॉर्न में प्रॉब्लम कर देता है। तो चलो मैं इन सभी को ना पहले साफ कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपने स्क्रू ड्राइवर लेना है और यहाँ पर इसको थोड़ा फंसा देना है और इसको थोड़ा घुमाएंगे ना, तो यहाँ पर क्या होगा, ये इसमें गैप हो जाएगा और ये रेग मार्क आप ऊपर नीचे ऐसे, नीचे से भी और ऊपर से भी इसको ऐसे आपने थोड़ा इसकी घिसाई कर देनी है। तो मैं कर लेता हूँ पहले, ठीक है, ताकि आपको यहाँ पर मैं दिखा सकूँ। देखिए इसके अंदर अच्छे से रेग मार्क जब जाएगा ना, ये इसमें गैप होगा तो ये आसानी से इसमें लग जाएगा। सो अब यहाँ पर देखिए गाइस, हमने इसके सभी जो है यहाँ पर जो कार्बन लग चुका था जहाँ जहाँ पर पॉइंट पर, तो हमने इनको अच्छे से साफ कर लिया। आपके पास नया ऑयल होना चाहिए, ये मेरे पास नया ऑयल है। तो यहाँ पर सभी जगह जो है ना आपने ये ऑयल डाल देना है, जो पॉइंट है यहाँ पर भी ऑयल डाल देना है और यहाँ पर भी जहाँ जहाँ भी आपको पॉइंट देखने को मिलेगा यहाँ पे भी। ठीक है, ताकि इसमें कोई भी जो है मॉइस्चर न आए।
इसके ऊपर भी थोड़ा ऑयल आप डाल दें। और जो ये वाला इसका पार्ट है आयरन वाला जो प्लेट, इसके ऊपर भी आप हल्का हल्का ऑयल लगा दें, ठीक है, ताकि यहाँ पर कार्बन दोबारा न लगे। और अब आपने यहाँ पर दोबारा इसकी, जैसे कि ये इसके पेच थे ना, वैसे इनकी फिटिंग करनी है। ये तार यहाँ पर आएगी और ये वाली यहाँ पर, ठीक है, एक तरफ से पॉजिटिव एक तरफ से नेगेटिव, ये इसमें आप याद रखें। और हो सके तो थोड़ा यहाँ पर जो इसके पेच होते हैं ना, इन पर हल्का हल्का ग्लू लगाकर ना तब इनको फिट करें, ताकि इसके अंदर पानी जाने का कोई भी कारण न बने। तो चलो, या फिर अगर आप ऐसा काम करें, जब भी आप अपनी बाइक की वॉशिंग वगैरह कराते हो, इसके ऊपर आप पॉलीथीन से इसको कवर कर लें, ताकि इसमें पानी ना आ जाए। तो आपकी सेफ्टी आपके हाथ में है। तो चलो अभी मैं इसको फिट करता हूँ, तब आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर जो दोनों पेच हैं, इनको आप अच्छे से टाइट कर लें। यहाँ पर इसके पीछे आपको दो छोटे छोटे नट मिलेंगे, और यहाँ पर इनको आप पूरा टाइट कर दें। ये यहाँ पर पहला प्रोसेस कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद यहाँ पर आपने जो इसकी प्लेट है, ये इसमें रख के आपने इसको ऐसे फिट करना है। अब यहाँ पर देखिए, जो प्लेट होती है, इसको कैसे रखें आप। यहाँ पर जो प्लेट होगी ना, ये जो इसका चौड़ा कवर है, ऐसे ये आपने ऐसे रखनी है, ना कि ये ऐसे रखनी है। आप इसको याद रखें, ठीक है। कभी आप इसको देखें कि ये गलत कैसे हो जाएगी। वैसे भी यहाँ पर जो है निशान पड़ जाते हैं, देखिए ये इस वाली साइड के, तो इसको आप ऐसे रखेंगे सिंपली, बस, ज्यादा कुछ नहीं, ठीक है। और जो इसके होल है, यहाँ पर प्रॉपर ये इसके आमने सामने आ जाने चाहिए। पैकिंग को आप थोड़ा अच्छे से तरीके से बिठा लें यहाँ पर, ताकि ये इधर उधर न जाए। और अब इसका ऊपर का ये वाला कवर, और अब यहाँ पर ये ऊपर वाला कवर इसके आ गया है। हमने निशान लगाए थे, आप चाहे तो निशान को ना भी लगाएं। ये मैं इसलिए लगा रहा हूँ ताकि आपको यहाँ पर दिक्कत ना हो। मेन होता है जो अंदर का जो इसका मैग्नेट वाला पार्ट होता है ना, आयरन वाला, वो प्लेट आपकी बिल्कुल सीधी होनी चाहिए। ये आप चाहे किसी भी साइड में इसका जो है फेस कर सकते हैं, बस ये होल जो है इसके आमने सामने होने चाहिए, ठीक है। मेन जो मतलब होता है इसका ये होता है, ये इसमें आप याद रखें। सो गाइस, हमने इसकी जो है कंप्लीट फिटिंग कर ली है। जो इसके पेंच वगैरह थे ये लगा लिए हैं। अब जो हमारा पेंच यहाँ पर बाकी बचा हुआ है ना, ये यहाँ तक इसमें स्पेस था, देखिए गैप है काफी, ठीक है। और यहाँ पर ये पत्तियां हमने लगा ली हैं। अब आपने क्या करना है, यहाँ पर आप कोई तार भी ले सकते हैं लंबे वाली। और अभी यहाँ पर देखिए कुछ भी मूवमेंट या स्पार्किंग वगैरह नहीं है। तो आपने क्या करना है, जो स्क्रू ड्राइवर है लेना है। ये जो पेंच है ना, ये बिल्कुल नीचे तक जाएगा, ये इसमें आप बात को नोट करें। तो अभी देखिए मैं इसको टाइट कर रहा हूँ, ये बिल्कुल फ्री है। तो अभी यहाँ पर कोई भी स्पार्किंग नहीं है। ये इसका मैकेनिज्म होता है काम करने का। देखिए अभी इसने स्पार्किंग किया, तो मैं इसकी एक बार सेटिंग कर लेता हूँ। इस प्रकार से आप अपने जो बाइक के रूट्स होने होते हैं या कार के होते हैं, इस प्रकार से आप रिपेयर कर सकते हैं। आपको उनमें पॉइंट डालने की जरूरत नहीं है। तो जो इसका कार्बन होता है वो साफ करना है, आपने जो पॉइंट होता है उसको सिर्फ साफ करना है। और बाकी जो उसमें पेच वगैरह होते हैं, जहाँ पर ये मॉइस्चर लगने के कारण जो है जंग लग जाता है, तो वहाँ पर आपने उनको भी साफ करना है और थोड़ा ऑयल देकर इसको फिट कर देना है। तो इस प्रकार से दोस्तों बिल्कुल ओके हो जाएगा, जैसे मैंने आपको इसकी आवाज़ सुना के दिखा दी। दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर यदि पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो गाइस अब मैं आपको इन दोनों हॉर्न की आवाज़ सुनाता हूँ, देखिए, बजाना भैया, लगातार बजाना, लगातार। तो ये थे इसके दोनों रूट्स के हॉर्न जिनकी हमने आपको आवाज़ सुनाई और जो दूसरे वाले को रिपेयर करके दिखाया।